हाय दोस्तों, मेरा नाम है लोकेश। आप मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हो मास्टरमैन 3.0। तो दोस्तों आज मेरे पास एक ये एम्पलीफायर आया है। यहाँ पर देख सकते हो एम्पलीफायर। तो इसमें दिक्कत ये है कि इसका साउंड नहीं आ रहा है, बता रहा है, बाकी बिल्कुल ओके नज़र आ रहा है। तो आपको साउंड नज़र नहीं आया तो दोस्तों इसमें अक्सर करके इसमें दिक्कत जब साउंड नहीं आता है तो अक्सर करके दिक्कत दोस्तों इसका जो आईसी लगे रहते हैं यहाँ पर 4440 करके 2 आईसी लगे रहते हैं। इन आईसी में अक्सर करके दिक्कत आते हैं। तो आप इसको ट्राई मतलब इसको जान कैसे सकते हो कि इसका आईसी ख़राब है कि इसमें दूसरा खराबी है। तो यहाँ से सबसे पहले हम आईसी का जो मतलब नट है इसको स्क्रू इसको ओपन करते हैं। ठीक है, ये दोनों नट ओपन करते हैं। तो यहाँ से मैं ओपन कर लेता हूँ, ये भी और ये भी दोनों। तो मैंने दोनों नट ओपन कर लिए हैं। ठीक है, यहाँ पर तो यहाँ से मैंने ये जो इसका पीसीबी है इसको पहले बाहर करते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हो इसमें पहले और आईसी का काम किया हुआ है। यहाँ पर देख सकते हो पूरा सारा जो जम्फर है इन लोग को रिमूव कर दिया। यहाँ पर देख सकते हो। तो इसमें हम आईसी का दिक्कत है उसको कैसे जान सकते हैं। तो आपको यहाँ पर क्या करना है, जो इनपुट है यहाँ पर आउटपुट है, स्पीकर के लिए आउटपुट है, उसमें आपको स्पीकर का वायर लगा देना है। ये देख सकते हो स्पीकर का वायर लगा है, इसमें पावर देना है। ठीक है, पावर देना है और पावर देने के बाद इसमें पावर आ चुका है। और पावर देने के बाद इसमें जब पावर दे दोगे, लूज हो रहा है कहीं से, इसमें पावर देने के बाद जो ये यहाँ पर जो आईसी का पॉइंट इसको टच करके देखो कि कहीं पर आपका जो साउंड है, जो स्पीकर है, इसमें वाइब्रेशन टाइप साउंड आएगा नहीं आएगा। तो यहाँ पर देख सकते हो कोई साउंड नहीं आ रहा है। तो साउंड नहीं आ रहा है तो समझ सकते हो आपका जो आईसी है इन लोग ख़राब हो चुके हैं। आईसी है ख़राब हो चुका है, तो इसका आईसी आपको चेंज करना पड़ेगा। तो इसमें दोस्तों आपको बता देता हूँ, 4440 करके इसमें आईसी लगता है, 2 आईसी लगता है और दोनों आईसी आपको चेंज करना पड़ेगा। आपको ज़्यादा लोड नहीं है तो एक आईसी से भी काम चला सकते हो, बाकी मेरे हिसाब से दोनों आईसी चेंज करना बेटर रहता है। तो अभी हम इसको दोनों आईसी रिमूव करते हैं। यहाँ पर लगा है, इस दोनों आईसी को रिमूव करेंगे, रिमूव करके इसमें दूसरा आईसी लगाएंगे और आपको साउंड टेस्ट करके दिखाएंगे कंप्लीट। तो यहाँ से मैं आईसी आपको दिखा भी देता हूँ कौन सा नंबर का आईसी लगा है। ये मैं यहाँ से नट स्क्रू ओपन कर लेता हूँ, ये भी कर लेता हूँ, क्योंकि हिस्टिंग के हिसाब से आपको पता, साउंड के हिसाब से इसका हिस्टिंग दिया है। मतलब ज़्यादा साउंड ओवर नीचे हो तो अपना जो आईसी हिट ना हो। आईसी दोस्तों अक्सर करके लंबा टाइम चलने से ख़राब नहीं होता। ये होता कभी वायर चलते चलते जैसे स्पीकर का वायर शॉर्ट हो जाता है या कुछ दिक्कत हो जाता है तो ही अक्सर करके ख़राब होता है। यहाँ पर देख सकते हो ये आईसी लगा हुआ है। यहाँ पर देख सकते हो, इसको जब हम इस पर पलटाएंगे तो यहाँ पर देख सकते हो आईसी का नंबर आपको मैं जूम करके दिखा देता हूँ। यहाँ पर दोस्तों आईसी नंबर लिखा है 4440 करके आईसी लिखा है। दोनों 4440 करके आईसी है, ये भी 4440 है, वो भी दोनों 4440 ही आईसी लगता है इसमें। तो ये आईसी हम निकालते हैं और इसके बाद दूसरे आईसी लगाते हैं। उसके बाद इसको हम ऑन करके दिखाते हैं कि हाँ कि 100% ये कंप्लीट हो पाया नहीं हो पाया। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने दोनों आईसी रिमूव कर लिया है। ठीक है, यहाँ पर ये दोनों आईसी पड़ा है, ये देख सकते हो। ये दोनों आईसी मैंने रिमूव कर लिया है और ये 2 न्यू आईसी मैंने ला लिया है। आईसी को दोस्तों आपको बिल्कुल आसान तरह से लगा देना, बिल्कुल कॉमन है, कोई भी भाई लगा सकता है अपने घर पे ही। इसको बस इसको जो इसका दांते हैं उसमें इसको एडजस्ट करना पड़ता है। देख सकते हो ये ऐसे, ये देखो एक लग गया, ये दांता सही से सेट कर लो। ठीक है, ये देख सकते हो। और इसको भी ऐसे ही लगा देना, ये यहाँ पर देख सकते हो ये लग चुका है। उसके बाद इसको एडजस्ट करके ऐसे कर लेना है, इसको भी एडजस्ट करके इसके खांचे जो नट लगाने के लिए जगह दी है इसमें आपको एडजस्ट करना पड़ेगा। ठीक है, ये जो नट लगाने के लिए यहाँ पर देखो जगह दी है, यहाँ पर ये हो चुका है। और उसके बाद जो इसका हीटिंग है, आप इसमें हीटिंग पेस्ट का इस्तेमाल ज़रूर करो, क्योंकि हीटिंग पेस्ट लगाना बहुत ज़रूरी है। क्योंकि आपका जो जब चलने लगता है तो हीट होता है आईसी, तो हीटिंग पेस्ट लगाने से क्या होगा, आपका जो आईसी है वो कम हीट होगा। यहाँ पर मैंने हिस्टीन पेस्ट भी इस्तेमाल कर लिया है। ये सजेव मैं हर भाई को देता हूँ कि हिस्टीन पेस्ट ज़रूर लगाया करो, बिना हिस्टीन पेस्ट का काम ना किया करो। यहाँ से मैंने सबसे पहले हम आईसी को टाइट कर लेते हैं सही सा। तो यहाँ से मैं टाइट कर लेता हूँ, ये नट लगा दिया मैं।
और ये दूसरे साइड भी एक नट लगा देता हूँ अभी फिर हाल के लिए। यहाँ पर ये लगा देते हैं, टाइट कर दो दोस्तों अच्छी से, थोड़ा टाइट अच्छी से टाइट करना, क्योंकि लूज कंटेक्ट ना हो, क्योंकि न्यूट्रल आईसी को न्यूट्रल यहीं से मिलता है। जो आईसी को न्यूट्रल का ज़रूरत पड़ता है ना, वो यहीं से मिलता है अर्थ के लिए। इसको बॉडी को इस कारण से थोड़ा टाइट अच्छी से करना। ये देख सकते हो टाइट कर दिया। उसके बाद अब मेन काम आ गया यहाँ पर सोल्डिंग करना, पीछे हिस्सा पूरा सोल्डिंग करना है। उसके बाद आपको मैं टेस्ट करके दिखा दूंगा कि हमारा दोनों आईसी सही अब वर्किंग में आया नहीं। ठीक है, वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, इसका मैं वीडियो पॉज कर दे रहा हूँ। आपको बस एक बताने के लिए छोटा सा वीडियो बना रहा हूँ। तो इसका सारा वायर मैं पहले यहाँ पर सोल्डिंग कर देता हूँ। सोल्डिंग करने के लिए बिल्कुल आसान है दोस्तों। यहाँ पर कर लाने के बाद आपको थोड़ा इस साइड ला लेता हूँ, इसको बस ऐसे रखना है और ये रोंगा के मदद से बस इसमें ऐसे आपको सोल्डिंग चढ़ाते जाना है। ये देख सकते हो ऐसे, ठीक है, लास्ट का दोनों चढ़ा देना। उसके बाद बस ऐसी सोल्डिंग इसमें देख सकते हो ऐसे चढ़ाते चढ़ाते आना है, बस बिल्कुल आसान है। ठीक है, ऐसे ही इसमें सब में ऐसे आपको सोल्डिंग चढ़ाते चढ़ाते इधर आ जाना है। ये देख सकते हो ये सोल्डिंग चखते चखते आ रहा है। तो यहाँ पर देख सकते हो इसमें भी लगा दिया, इसमें भी लगा दिया, यहाँ पर भी लगा दिया। ठीक, ऐसे ही आपको सोल्डिंग लगाना। मैं पूरा में सोल्डिंग लगाता हूँ, उसके बाद आपको ऑन करके दिखाता हूँ।